right now it's on boat. If you want to go to the mainland, then it's a little bit more adventurous. Yes, it's more adventurous for sure. But we've got a nice boat. We can host 200 people. Let's do that. Organizing weddings and yes. Hello everyone, right now I'm in Berlin covering Blockshow 2018, and after having a very long journey from Consensus 2018, this has been an amazing month for me, connecting with lots of amazing people. Right now I have a very interesting personality, and he is like the president of a country where Bitcoin is legal. Now they have their own cryptocurrency, but they started with Bitcoin being a legal currency of their country. Now, the interesting thing about this country is that this country is called Liberland. And what is Liberland? What exactly it is about? Let's find out. Hello, sir. How are you? Hello. Great to meet you. I know you, but I want you to introduce yourself to all my fans and followers in Dubai, Pakistan. Awesome. Great to meet you guys. And we just opened our representative office in Dubai. Yeah. Very much in the center. We've got a great guy, Wasim. Okay. He's representing us. He's got a lot of nice places in Dubai, but one of his places is also our representative office. And we are really grateful for his help. Yep. He's a great engineer, by the way. He built these islands, engineered them, these islands. The civil engineer. Yeah. Well, he's got a company that does that. So where exactly this office is in Dubai? People can visit it? Well, I don't know the address right now from the head, but you can find it on our website, liberland.org, and you can come and visit. So my question is, what is Liberland, and how exactly it actually came into this? How you came up with this idea? Well, Liberland is the freest country on this planet. It's a small one. It's just 7 square kilometers. That means we are 3 times larger than Monaco. Mm-hmm. But we want to be even freer than places like Monaco. But Monaco is a good example. Liechtenstein is a good example. Dubai is also a good example of a lot of freedom. And we want to bring that idea to Balkans. And we want to go even further, not just having low taxes. We want to have voluntary tax system, right? Mm. And we want to have maximum amount of economic and personal freedom, because we know that brings the maximum amount of prosperity. Mm. So my question is that how you came up with this idea that Bitcoin should be the currency? Like in 2014 or 15, you came up with this idea. Yeah. We were happy that, of course, we're lucky that we have selected that, but not just that it would be the currency. It is also our biggest reserve currency. Mm. We are keeping all the state money in the cryptocurrencies with very few exceptions. Yep. And of course, Liberland has hugely profited from that fact. Mm. And of course, we are accepting any kind of cryptocurrency. Recently, we, for example, got this exotic cryptocurrency e-gulden into our reserves, but I still believe it's much better than any state issued currency, even though it's some small cryptocurrency on the fringe of the coin market cap. What is the area of your country? My area of my country is 7 square kilometers exactly, which is amazing. Yeah. It was naturally made, 7 square kilometers. So 7 million, that's a nice number. So how was the experience when the cops were after you? Well, that's another story, right? We've got a bunch of Croatian policemen basically protecting. But why? Well, it's a longer story. You're not harming anyone. We are not, and we are a very friendly country. Yes. We can bring enormous prosperity to everyone, to the whole region, right? Yeah. Our economists have actually calculated that we can bring as much as 1% GDP growth to the whole region. That means we can make Croatia much 20% richer in 20 years. Yes, definitely. Even more than that. So, you know, we're there. We are actually a little bit out of the box. We don't fit to the status quo of the countries that, but I think it's the future, right? We will see more decentralization of power. We will see new countries. We will see new concepts to be born. And I think we'll be the first one to make it all the way. And you are an economist. What's your educational background? Like, people want to know. I studied like political science for 3 years. I studied economy. I was a financial analyst. We did an educational website. We teach people about freedom. We did build one of the biggest mesh internet networks. Wow! So it's a lot of things that you have mesh. How's the mesh network is working? People are connecting each other to internet, and they share internet with other people. Yeah, but the source is getting any pressure from like if I have
data package with me, uh-huh. and I want to give this mesh network so that it can boost. Yeah, yeah. Will that affect my source data also? Yeah, but you all together are working to make the network stronger. So you connect to other people, but they also have some other connection. It's a great way to distribute internet around the world. And you are giving nationalities also? Yes, yes. People can get Liberland citizenship on liberland.org if they apply, and they find a way to contribute our state to grow. How the investors can actually contact you? Yeah, it's easy. With me, it's president@liberland.org. So I can give you my direct access, and I will forward your request to our Ministry of Finance. That's finance@liberland.org. But we've got lots of interesting projects right now. Not only settlement of Liberland, not only our ecosystem where we want to really utilize the best that was created in the cryptocurrency world, like the Dash, for example. We are learning from these things. We want to create a system around it. But also investments abroad. Right now, we are active in Somaliland. It's a great opportunity business-wise. And Somaliland was one of the first countries to recognize us. So it's a great opportunity for people that are seeking some new markets, some new opportunities to join us. We are actually going to have a special delegation there going on an official state visit in a month and a half from now. And of course, I'm more than happy to take businessmen that are interested in this area, or they would like to get out of Dubai, for example, and find some new markets for selling, or even like getting minerals, for example, out of the country, to come and join us for this delegation. So sometimes people think that getting nationality of Liberland means that you are becoming a part of Shenzhen area. That's not the reality. That's not the reality. We don't even want that. We believe it's not really a benefit. And imagine all the people that are applying from Schengen to go to Liberland, right? People are actually emigrating from Schengen to go to a very free place. Yeah. Also, Liberland is not part of the EU, and we are... How to take visa, like if someone from Dubai or Pakistan want to visit? It's easy because the access is through Serbia. Okay. So even people from India, even people from Pakistan, and we just have a delegation now coming from India and from Pakistan, actually, from Saudi Arabia, and they don't need any visa to come and visit us. Wow. So where they should land? The easiest is Belgrade Airport, and then it's a two-hour drive. Or they can also go through Prague, and they can take Air Liberland, chartered flights. But they need a Schengen visa. Yeah, they need a Schengen visa. But so the better is for Pakistani people to actually go to Belgrade and then take a flight. They can also fly, actually. They can use a local private company to fly them. Amazing. So when exactly we are going to see some sporting activities from Liberland? Sporting activities? Yes. Well, we've got the kayak club opening this Thursday, the first national kayak club. And I will be there. It's going to actually, the event will be first in Prague, but then we are moving it to Liberland. Yep. So the things are moving, and I'm happy that more and more sports people are supporting us. The one in Pakistan is the Wrestling Association invited us to be their patron. So I might need to go to Pakistan. You are welcome. So which city? Karachi, Islamabad. I am not sure right now, but I think I will be in Pakistan pretty soon because of that. Amazing. And I will love to take you around and love to see you. If you need any help from Pakistan, my services are there for you. Thank you so much. Happy to be connected. Have a great day. So, you have seen this chakkar of Liberland. Liberland is basically what is it? Liberland is a country. भाई आप ये सोचो एक बंदे ने अपना मुल्क बना दिया इसने क्या किया साइबेरिया और उसके पास क्रोएशिया के पास थी ऐसा ना क्रोएशिया और साइबेरिया के पास एक लोकेशन है भाई इन्हें क्या किया साइबेरिया और क्रोएशिया के बीच में जो है ना जाकर इसने देखा भाई ये जगह तो किसी की है नहीं ठीक है इसने जाके वहां झंडा गाड़ा बोला भाई नहीं कंट्री बना दिया इसने बोला भाई नहीं इसने झंडा गाड़ा और बोला कि मेरे भाई ये जो लोकेशन है ना ये हमारा लैंड है जिसका नाम है लिबरलैंड अब देखें कैसी आपको इंफॉर्मेशन मिल रही है मुझे पहली दफा इसके बारे में जो इंफॉर्मेशन मिली थी वो रेहान अल्लाह वाला ने दी थी और उन्होंने मुझे बताया था कि यार ये देखो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है तो दुनिया में पहली कंट्री जिसने बिटकॉइन को अपनी करेंसी बनाया वो लिबरलैंड है कैन यू बिलीव दैट और मतलब ये लिबरलैंड की जो कंट्री है तो अगर आपने ढूंढेंगे अच्छा इस पे नेशनलिटी अभी अप्लाई कर सकते हो सोचो उसका प्रेसिडेंट जो खुद अपना कार्ड दे रहा होता है ये लो मेरे भाई मैं प्रेसिडेंट हूँ लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ असल चीज़ समझने की ये कि एफर्ट कितनी बड़ी की है एक बंदे ने अपनी कंट्री बना दी यहाँ पाकिस्तान में सूबे नहीं बन रहे कराची को सुबह बना दो इसको सुबह बना दो एक बंदे ने पकड़ के कंट्री बनती कैसे है कि आप कोई ऐसा लैंड पकड़ें जहाँ पर कोई और ना हो आपने झंडा गाड़ा और यूनाइटेड नेशन में जाके आपने वो कर दिया अप्लाई कर दिया कि भाई ये मेरी जगह है अब अच्छा ये यहाँ यूरोप में तो चल जाता है लेकिन
अगर पाकिस्तान में कोई झंडा गाड़ेगा ना माहिरी जगह है, उधर से आएगा एक भुक्टी, इधर से आएगा एक पठान, इधर से आएगा एक सिंधी, इधर से आएगा एक महाजिर, कहेंगे भाई हमारी है और फड्डा शुरू है, तो आराम से बच गया, क्रोएशिया वालों ने कुछ बोला नहीं इसको। तो बताने का मतलब ये कि लिबरलैंड सर्च करेंगे तो ये बड़ी इन्फॉर्मेशन है कि भाई दुनिया में लोग अपना मुल्क बना सकते हैं, आपकी कम्युनिटी हो आप मुल्क बना लें। 7 किलोमीटर का मुल्क मेरा भाई, 7 किलोमीटर का मुल्क बना दिया उसने यार, मैं तो परेशान हूँ। किससे छोटा है? पान मंडी से छोटा, पान मंडी से भी छोटा भाई, पान मंडी से भी छोटा मुल्क बना दिया है। और ये सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये थी मेरे लिए कि एहसन भाई जो है वो रोज़ा इन्होंने रखा हुआ है, आपने भी रखा है ना? हाँ, तो भाई और तो अभी कितना टाइम रह गया आपके रोजे को? 3 घंटे। आपका? मेरा तो अभी 3:30 है। क्यों मेरा की खुशी है? नहीं अभी वो हो जाएगा ना। हाँ क्या हो जाएगा बता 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 है? तो कहने का मतलब ये मेरे भाई, भाई कितनी दफ़ा बताएं, कितनी दफ़ा बताएं वन कॉइन फेक है। अभी तुम्हें यहाँ पर जो इसका प्रेसिडेंट है एंडी, जो ब्लॉग शो करा रहा है, उसने बता दिया दुनिया का, मत फिर भी पूछे जा रहे हो। पाकिस्तानियों को ना सिर्फ मल्टी लेवल मार्केटिंग पसंद है जिसमें 2 रुपये बन रहे हो। अबे भाई बना रही है, दुनिया पूरी बना रही है, आप लोग अलग बात करें जा रहे। सो माई पॉइंट इज़ कि भाई लिबरलैंड सबसे इंटरेस्टिंग स्टोरी है, इसको बहुत सारे लोगों ने अगर कवर नहीं किया तो मैं चाहता हूँ न्यूज़ चैनल वाले ज़रा इसको देखें कि भाई एक बंदे ने अपना पूरा मुल्क बना दिया है। कैसी बात है ये, एक बंदे ने अपना मुल्क बना दिया, उसकी करेंसी जो है वो बिटकॉइन थी, अब वहाँ की करेंसी मेरिट है, लेकिन क्रिप्टो करेंसी पे पूरा मुल्क चल रहा है और पूरे मुल्क को जो है चलाने के लिए मेहनत किस बात पे हो रही है कि भाई आप जो है मतलब अभी आपने अगर दुनिया में नेशनलिटी चाहिए तो आप लिबरलैंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं बहुत आराम से, कोई मसला नहीं है उसमें, आराम से अप्लाई कर देंगे। और ये प्रेसिडेंट के बारे में इंटरव्यू देने की कोशिश कर रहा है, इंटरव्यू नहीं दे रहा किसी को, फॉलोअर देखते हैं पहले कि भाई फॉलोअर हैं कि नहीं है। सो माई पॉइंट इज़ के जितने लोग भी देख रहे हैं आप लोगों को करना ये है कि लिबरलैंड को सर्च करें और ऐसी चीज़ें हमें भी क्रिएट कर देनी चाहिए। खैर यहाँ पर थोड़ा सा चलते हैं बाहर, आप एक सीन दिखाते हैं, चला भाई बाहर चलें, सबको ज़रा दिखाएं, हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। ऐसा थैंक यू, आप इतनी दूर से ड्राइव करके आए। तो सोचो एक बंदे ने मुल्क बना दिया। कॉलिंग फ्रॉम स्वीडन, सो योर इंटरव्यू विद आइवन रेड, थैंक यू एलेक्स, थैंक यू एलेक्स, एलेक्स थैंक यू सो मच ब्रदर, थैंक यू। देख रहे हो, चलो ऐसे इनके साथ कुछ करो। अबे नहीं अभी अलग, ये देख लिया मैं क्यों करूँ, करता मेरे सारे जो गोइंग लाइव इन पाकिस्तान, इलाज की जरूरत है खाला तुझे। चलो भाई अब कॉन्फ्रेंस खत्म है, अब हराम काम शुरू होने वाला है। नहीं नहीं अब इफ्तारी का टाइम होने वाला है। हाँ हम तो इफ्तारी पे जाएंगे। लिबरलैंड की वेबसाइट पे जो अप्लाई कर दो नेशनलिटी मिल जाएगी भाई, नया नया मुल्क बनाए, हमारे मुल्क में सुबह नहीं बन रहा, नहीं बनाओ तो मुल्क में चले जाओ। हमारे मुल्क में सुबह हो जाता है जब वो मतलब एक अलग किस्म है। ये ब्लॉग शो था, कंट्री साइज है 7 मीटर। पाकिस्तान में यार मेरे बाल बाल देख कितने खराब हो गए, खराब ये अब पाकिस्तान में ब्लॉक कराने की जो प्लानिंग हमारी हो रही है उसके लिए मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए लोगों ने सेटअप कैसे किया है, सुपर हीरोज़ को यूज़ किया, यूट्यूबर्स हैं।
बहुत बड़ा एक्साइटमेंट है हमारे लिए. देखिए भाई प्रेजेंट अकेला खड़ा हुआ है, मतलब कार्ड बांट रहा है भाई, एक कार्ड ले लो भाई, कार्ड ले लो. ब्लॉग शो में अच्छा भाई ऐसी चीज़ों के व्यूज़ और शेयर जीरो होते हैं क्योंकि इसमें इन्फॉर्मेशन मिल रही होती है और नंगी बातें करनी चाहिए ताकि आप लोग नंगी बातों पर जीते. ये बर्लिन में हो रहा है यार कॉन्फ्रेंस. देखो इस तरह एरिया ऐसा नहीं आप आ नहीं. चलो भाई अब ये तस्वीरें देख दो, इल्यूमिनाटी के रंग ये आर्ट वर्क है भाई, उन्होंने ऐसे किया हुआ. ये इथेरियम को एथेरियम दिखाया कि बड़ा लड़कियों में मकबूल है, इसका मतलब ये है. You're going live in Pakistan again. How's it going? It's going great. And I have to tell you guys that we won. You won. Yes. Wow. And when exactly you giving us partnership in Pakistan? It's very soon, my friend. Very soon. We are working on different types of partnerships. As you know, our primary market right now is making sure we tackle the European market. Yep. But our team is working hard to actually tackle it. With other geographies, especially with local partners. And I always love to speak to our audience abroad, yeah. And be abroad to influencers such yes. as you, yes. who have, you know, unprecedented passion for this. Amazing. And I'm sending you my uTrust wallet address. Please send me 1 million uTrust token. okay. Current market prices. I'm just kidding. I'll snatch it. Best of luck. Okay. You won and congrats. Okay. Thanks a lot. U-trust basically होता है आज क्या कहते हैं इससे वाइट बॉल मांगा इसकी फट गई थी तो उन्होंने मांगा था वाइट बॉल. अबे इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं होती है लोगों को. मुझे कह रहा प्रमोशन का, मैंने कहा वाइट पेपर दिखा पाएंगे भाई, वाइट पेपर के बगैर कैसे प्रूव करूँगा. अभी यहाँ ये ख़त्म हो गया, खाना था यहाँ भाई. अच्छा हर जगह स्टार कर लिया केटरिंग एरिया. अभी तो सब ख़त्म हो रहा है तो, लेकिन आपको दिखा रहे हैं कौन कौन था. ए चेन वाले थे यहाँ पर, ए चेन एक बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है. इसी तरह वाले हैं, एच वाले हैं, एच है यहाँ पे, यूनिक है यहाँ पे. अच्छा यहाँ पर एक रोबोट है वो दिखा दो. माइनिंग का क्या कर रहा है चेक कर लो. अच्छा यहाँ आइजक माइनिंग जीरो ये आप लगा दे सकते हैं. Hello. Hello. Hi. You representing the? Yes. Amazing. You're going live in Pakistan, and yeah. So please, can you guide us about what exactly the project is about? So this is equipment, yes, for mining. It is our innovative device, yes, mobile model miner. And you can see, for example, this immersion cooling system. You have your own electricity? So yes. For example, you can use this device, yes, and moreover, so you can heat your swimming pool or your entire house. Wow. Yes. So, for example, when we speak about this rack, yes, it costs 7,700 American dollars. 7,700 SN. Calculate how much is the money in Pakistani rupees so that if someone is interested, yes. we can. Tell it, sir. 7,000 Anton, come to me. It's our financial
Hello. Hey, how's it going? So you are going live in Pakistan, and lots of people in Dubai and Pakistan are watching you right now. So if someone wants to buy this project, хайпать наверх и покупать, заходить на сайт bigsbit.io. Yes, so you must use our website bigsbit.io. Mm. Yes. So at this current rate, exactly this is mining, Bitcoin or Ethereum or which? So all. Isaac Mine? Yes, all cryptocurrencies. Посмотреть, вот в одной емкости у нас видеокарты. Yes. Стоп, мы тут снимаем. So it's mining everything? Yes, mining everything. Yeah. So hardware, mining our hardware. Yeah, okay. This is mining for ASIC devices. You can see. Okay. Amazing. So how the electricity is generated? Работает только внизу. Работает. So it works only here. Yes, you can see here. Это жидкость. This is this is immersion liquid. Yes. It's actually not liquid. It is oil. Yes. And it circulates. Yes, you can see heat exchanger. And it circulates above. And here you can see this fan. Yes. And you can see this movement. Yes. It's с этим можно майнить при любой температуре. So, and you can mine, yes, you can mine with any temperatures. And when we speak about ASIC devices, the temperature is up to... Sorry, we don't need to connect this normal electricity. Because it is like a own. It's all with all. Электричество подключается, она? So you need a power supply, yes, but only here. How much power supply you need? Сколько будет на электромощности? Если на видеокартах, это 13, если бокс на видеокартах, это 13 киловатт в час. It's like 13 киловатт per hour, yes, for every block. All blocks on video cards, yes. Like it is about 13, GPU yes. Mining, okay. Like GPU, yes. It is 13 kilowatts per but, hour. But my point is only coins with ISIC algorithm can be mined or all cryptocurrencies. Только ISIC можно или любые? Можно любые. Any. How are you mining? This is an amazing thing, and I think this can be a very good thing for Pakistan and Dubai. You did an amazing job. It is very unique. It is unreal and unique. Oh, but my point is, which language you are speaking? Pashto? Я говорю по-русски только. Russian. Okay, close to Pashto. Close to same thing. Same. We are from Pakistan. We help your country a lot. If we want to buy this and take it to Pakistan, then how much we have to pay? So, how much cost? Yes. Not thermal, just like look at this rack, yes? Yeah. Just look at this rack. And it costs 7777. Okay. For example, in comparison to air cooling system, it costs, yes, much, so it is much more profitable. For example, this rack costs $7,700 American dollars, but when we speak about air cooling system, it costs... Okay, I got it. Yeah, yeah. But this is 8-10 lakh. 8-10 lakh. Okay, tell me this, that after taking this, we need electric or it's just complete set? Maybe you're not understanding this. That we need electric. Нам нужно электричество для этого? Он спрашивает все-таки, нам нужно электричество для этого? Для чего? Вот для всей этой системы. Конечно. Of course, we need electricity. А как будет? How much kilowatt? How much kilowatt? Сколько киловатт еще раз она уточняет? Если мы запускаем вот эту всю стойку на видеокартах. If we launch all this rack using GPU, 13.5 kilowatts. Only 13 kilowatts per hour.
13.5 kilowatts. Yes. 13.5 kilowatts. Yes. This is the price of the cooling system or the card? But this is all system with this ant miner. All system. All system with everything. So we pay 7,700 American dollar. Yes. We take this and plug it and start mining. Yes. Yeah, no. Stop. No? Without the GPU. That is what I was saying. Tere ka cooler hai sirf jani. Cooler ke upar. Okay. Now I guess. Isi to hum cooler se bhi le lenge. Aur kya? Cooler to hum apne ghar mein AC laga le. Okay. But whenever you come to Pakistan, please be our guest. We are having a big blog show in Pakistan in August. Please be our guest. Yes. Okay. Nice meeting you. Very nicely developed. Thoda cooler mein pagal bana raha tha main. Thank you. People like cooler kitne paise? Cooler to main to pagal ho gaya. Bada karkhane mein laga denge. Ye dekh. AI kar. AI se robot banaya hua bhai. Ha. Hame ghir raha tha. भाई चक्कर ये सारा कि इस तरह का ब्लॉग शो पाकिस्तान में अगस्त में प्लान कर रहे हैं इंशाल्लाह इस तरह चूतिये बनते हैं लोग $7,000 बोलते हैं तूने रोजा रखा हुआ है ला ये रोजा मुझे बता रहे हैं मुझे गाली दे रहा है मुझे बता रहे लाहौल में रखो अब तुम देखो अब क्या देखो गाली तुमने दो दफा दे दी एक एक दफा और दोगे टूट गया रोजा गाली से रोजा नहीं टूटता अभी ओई गाली से कॉन्फ्रेंस में नहीं टूटता कौन ये चेक करें भाई भाई कॉइन टेलीग्राफ जो है ना ये है असल गेम ये अहमर होगा फर्रुख होगा दिशान हमारा सीटीओ होगा भाई ये दिखाने का मतलब ये है आपको खुदा का वास्ता है इलेक्शन के चक्कर में ना पड़ो पीटीआई क्या कर रही है इमरान खान क्या कर रहा है नवाज शरीफ का क्या केस चल रहा है जरदारी साहब का क्या केस चल रहा है अबे भाई ये सब पैसे कमा चुके हैं अमीर हो चुके हैं मैं फिर वही बात कहूंगा जो हमेशा कहता हूं हम मिडिल क्लास लोगों को इलेक्शन में वोट डालने जरूर जाना चाहिए लेकिन धरनों में नहीं जाना हमने ये प्रोटेस्ट मुल्क के लिए लड़ेंगे अबे रोड पे बिठा दिया भाई तू दे तो अमेरिका घुमा हुआ है तूने लंदन घुमा हुआ है तेरे पास इतने पैसे हैं गरीब आदमी के पैसे हैं मतलब पान मंडी से लोगों को ले जाते हैं हां पान मंडी से ले जाते हैं और उसके बाद डिफेंस से भी ले जाते हैं कभी-कभी ले जाते हैं हां वैसे कभी-कभी नहीं मैं भी ले गया बेटा मैंने एमक्यूएम की बात की है मैंने पीटीआई की हम तो देखो बर्गर पार्टी में कहते पीटीआई हाँ तुम्हारी तो वही है ना डांस पार्टी वाला यार डांस पार्टी वाला सीन है लेकिन तुमने दो गालियां दे दी अब रोजा खत्म हो गया अबे हाँ भाई खत्म देख लेंगे ऊपर जो होगा तुम्हारे पे डाल देंगे तुम्हारे पहुंचे मेरे क्यों डालने भाई तो भाई बताने का मतलब ये है कि जितना टेक्नोलॉजी सीखोगे उतना तुम लोगों के लिए अच्छा होगा जितना ज्यादा तुम लोग इस चक्कर में पड़ोगे ना कि वो नारे नारा ये नारा वो नारा नारा मतलब नारे ऐसे लगा रहे हो भाई उसमें नाड़ा खिंच जाता है आपका तो देखो भाई ये मिडिल क्लास को सूट नहीं करता धरनों में जाना ये अमीर लोगों को बोलो जिनके पास लैंड क्रूजर है जिनके पास बीएमडब्ल्यू है ये क्यों नहीं जाते बैठेंगे ये बैठे धरने में हड़तालों में बैठे प्रेस क्लब के बाहर तुम लोगों को बिठा देते हैं तुम लोग पैसे नहीं कमा पाते भाई पैसे कमाने का एक तरीका है हक हलाल से और वो तरीका है टेक्नोलॉजी समझो सिर्फ क्रिप्टो ब्लॉकचेन नहीं स्टार्टअप शुरू करो भाई कोई उबर की तरह कोई चीज सोचो कोई बैठकर ऐसी चीज सोचो जो देखो टेक्नोलॉजी कैसे क्रिएट की जाती है टेक्नोलॉजी ऐसे क्रिएट की जाती है कि अगर आपने पहले सोचना है कि इंसानों को प्रॉब्लम क्या है जैसे ऊबर एक ने प्रॉब्लम सॉल्व की टेक्नोलॉजी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है कि आपने सोचना है यार इंसानों को क्या प्रॉब्लम है जो हम सॉल्व कर सकते हैं अबे भाई ये फेसबुक के ऊपर छाणेबाजी छोड़ो इधर उधर घूमना फिरना छोड़ो मैं तुम्हें बता रहा हूँ ना दुनिया पाकिस्तान में आधे से ज़्यादा लोग वकार का बोलेंगे अबे हटा बे इसको तो मैंने पैसे कैसे कमाए टेक्नोलॉजी से कमाए मेरे भाई टेक्नोलॉजी समझना ज़रूरी है और फिर कह रहा हूँ कोई बिटकॉइन और ये नहीं जो तुम्हें सही लगता है उसमें करो थोड़े अरसे में हम अपनी क्रिप्टो करेंसी जो लॉन्च कर रहे हैं उसके लिए ये सारी भागदौड़ इसलिए हो रही है ताकि इन लोगों के साथ दोस्ती हो इन लोगों से बात हो रही हो अब समझने की चीज़ ये मेरे दोस्तों अपने आप से इस रमज़ान में वादा कर लो कि हम एक भी धरने में नहीं जाएंगे हमें नहीं जाना धरने में हाँ वोट डालेंगे जो वोट डालना चाहिए हम वोट डाल देंगे लेकिन अगर कोई ये बोलेगा आओ धरने में बैठो प्रेस क्लब के बाहर हड़ताल है वहाँ बैठो हड़ताल करेंगे अगर ब्लॉकचेन को इन्फोर्स नहीं किया गया हड़ताल करेंगे अगर इलेक्शन ब्लॉकचेन पर नहीं हुए खुदा की कसम आज तुम लोग सही प्रोटेस्ट करना शुरू कर दो क्या हुआ तू क्यों हंस रहा है ये लो क्या लाया तो ये क्या बदतमीज आदमी वो भी हंस रहा है किसने रोजा नहीं रखा मैं तो सफर में हूँ सफर में होता है रोजा है सफर में होता है इसने नहीं रखा भाई रोजा इसने नहीं तो उसको बता रहे हैं इसने वो हंस रहा है वो समझ गया नहीं रखा देखा आपने पूरी इस बात में भाई ने रोजे का जोक निकाला
हम पाकिस्तानी सिर्फ जुगतबाजी कर सकते हैं, जुगतबाजी, जुगतबाजी के अलावा कुछ हमारा इंटरेस्ट नहीं है। मुंह दुख गया है, मैं समझ सकता हूं। बिटकॉइन नहीं समझेंगे यार, तौबा अस्तगफर। भाई बहुत मेहनत करता है, मेहनत नजर नहीं आती लोगों को, एंजॉयमेंट नजर आता है। नहीं वो मेहनत की बात ही नहीं, उन्होंने देखनी नहीं कोई चीज। तो भाई आज अपने आप से वादा कर लो, टेक्नोलॉजी में आओ, ये धरने न्यूज़ चैनल पे क्या हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, वहाँ क्या हो रहा है, इसको छोड़ दो मेरे भाई, वरना बर्बाद हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे, कोई पैसे नहीं बनेंगे, हर कोई पोजीशन नहीं ला सकता। और ये स्कूल, अबे स्कूल भी स्कूल क्या होता है देखा अहमद, अहमद जैसा नहीं करता, ये काला कर लो इसको थोड़ा, ये ब्लॉक शो की टीम है पूरी। तो कहने का मतलब मेरा ये है दोस्तों कि थोड़ी सी बात मेरी समझ आई है, अभी भी समझ नहीं आ रही, घर पे बैठ के टेक्नोलॉजी स्पॉइल्ड पीपल, परी शहजादी नाम रखा हुआ है, परी शहजादी शक्ल, परी शहजादी, ये अब वो मैंने शहजादी बन जाए, शहजादी बन जाए, नालायक। एक तो मैं पाकिस्तान में ऐसे लोगों से तंग आ गया जो अपना नाम रखते हैं कैप्रिकॉन शेर खान, शगुफ्ता क्वीन है, कैप्रिकॉन फलाना, पापा की परी, पापा की परी हूँ मैं, अबे पापा की परी की बच्ची, तेरा बाप पापा की तुझे परी मानता है, कैसी बातें करते तुम लोग। तो मेरे दोस्त तो अब इनकी कितनी प्रमोशन करेंगे, इन्होंने कोई पैसे नहीं दिए भाई इनकी, ऊपर जीत गए यार, खुश हो गए आज, बहुत खतरनाक तरीके से घुमाएंगे। सो ये कॉन्फ्रेंसिस दिखाने का मतलब ये कि पाकिस्तान में भी खुदा के वास्ते, खुदा का वास्ते आपको रमज़ान में आपको मैं बहुत वास्ते दे रहा हूँ। देखो भाई मैंने अपनी जवानी इंजॉय कर ली, अब मेरा क्या, 30s में आ गया हूँ मैं, मेरा क्या अभी इतनी हर चीज़ कर चुका है। मेरा पॉइंट ये है मेरे दोस्तों, जितना ज़्यादा टेक्नोलॉजी प्रमोट कर सकते हो करो। अब ये इन्फॉर्मेशन मेरे ख्याल से नंगी नंगी की बातें करें फिर शायद आप खुश हो गए, फिर आपको ज़्यादा मज़ा आएगा, है टेक्नोलॉजी की कोई बात नहीं बताती। थैंक यू लाइबा, थैंक यू। क्या आप लोग तैयार हैं पाकिस्तानी इंजीनियर्स की क्रिप्टो करेंसी के लिए? सीरियसली कितना टाइम है? टाइम यार यूं अगर देखा जाए तो जर्म 2 घंटे तो है अभी, आ जाओ रेस्ट कर लो। मैं क्या बदतमीजी कर रहा हूँ, माफ कर, तेरी पहले ही खुली हुई है। तुम्हें भाई तुम्हें पार्टी स्टार्ट, एक पार्ट क्या कुछ स्टार्ट नहीं हुआ क्या, मतलब क्या बत, ये रोज है तुम्हारा स्टार पार्टी, स्टार्ट नहीं हुई, तुम पूरा सुनो पूरा। हाँ स्टार पार्टी हुई यहाँ पे। अच्छा भाई मगरिब कितने बजे यहाँ पे? हाँ वही 2 घंटे बस। सही है यार, मैं ये चाहता हूँ ये भी सोमरो जितने लोग हैं बस रेडी हो जाए, जैसे हम अपनी क्रिप्टो करेंसी का अनाउंस करें, हम अपनी क्रिप्टो करेंसी अनाउंस करें। आपने टेलीग्राम, सब लोग VPN पर सबसे पहले तो डाउनलोड कर लो, टेलीग्राम के ऊपर भाई माना जाता है। हम अपनी क्रिप्टो करेंसी कल परसों तक नाम और उसका वेबसाइट हर चीज़ अनाउंस कर रहे हैं इंशाल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। और जब हम अनाउंस करेंगे तो मैं चाहता हूँ जितने भी लोग हैं आप लोग फौरन से पहले जितना हो सकता है, जितना हो सकता है टेलीग्राम, देखो पाकिस्तान में टेलीग्राम नहीं चलता ठीक है, टेलीग्राम सबसे पहले डाउनलोड कर लेना आपने। और जो हमारी क्रिप्टो करेंसी उसको मैंने इतना सस्ता रखने की कोशिश की है कि $500 का एक पैकेज, यानी 50,000 रुपये का एक पैकेज है, और आपको वॉलेट में रखेंगे ऑटोमेटिकली आपके प्रॉफिट बनेगा, 45-60% प्रॉफिट जो है साल का कहीं भी नहीं गया आपका। और देखो भाई अपनी क्रिप्टो करेंसी की मैं खुद कह सकता हूँ, डू यू थिंक रोमिंग अराउंड इन दिस कॉन्फ्रेंसेज वुड मेक इट ईजी फॉर यू टू लॉन्च? रोमिंग अराउंड नहीं है बेटा अदील भाई, दे इन्वाइट मी, दे पे फॉर माई ट्रैवल, दे पे फॉर माई स्टे, दे कॉल मी एज अ क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर, जो अभी आपको समझ नहीं आएगी। जब लिविंग ऑन दी एज मैंने ईजाद किया था और उसमें एडिटिंग ईजाद की थी, जब उसमें बैकग्राउंड म्यूजिक लगाता था तब भी सब बोलते थे ये कैसा म्यूजिक लगा रहा है, आज सारे न्यूज़ चैनल सारे ब्लॉगर्स उसी किस्म के म्यूजिक को फॉलो करते हैं। तो क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर होना एक डिफरेंट चीज़ है जो पाकिस्तान में भी, अभी तो पाकिस्तान में लोग सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और अभी तो वो बने हैं क्या कहते हैं उसे ब्लॉगर्स बनना शुरू है, क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर अभी 3 साल बाद बनोगे फिर याद क्या करोगे ये ट्रेंड किसने सेट किया था। क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर होने की वजह से ये लोग इनवाइट करते हैं, ये $2,000 का टिकट है भाई, ये आपको क्या लगता है ये मैं
यहाँ मेरे आने का क्या फ़ायदा, यहाँ आने से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आने का रीज़न क्या है? आने का रीज़न ये है कि हम पाकिस्तानी इंजीनियर्स को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, पाकिस्तानी इंजीनियर्स को ज़्यादा प्रमोट करें, जितना ज़्यादा हम प्रमोट कर सकते हैं वो करें। ये जगह जो है, इस जगह पे कौन सी चीज़ है? बर्लिन में खूबसूरत जगह हमारा प्रोजेक्ट है प्रूफ ऑफ स्टेक मास्टर रोड बेस्ड। कितनी दफ़ा बताएंगे थैंक यू सो मच एवरीवन। हम लोग लॉन्च कर रहे हैं पाकिस्तान इनके इंजीनियर्स की क्रिप्टो करेंसी और दुनिया भर में इन कॉन्फ्रेंसेस में जाने से हमें फ़ायदा ये हो रहा है कि यकीनी तौर पे व्हेन बिटकॉइन विल हिट $15,000। अबे भाई बिटकॉइन, मैंने आपको थोड़ा सा अगर आप जाके सर्च करेंगे तो 2014 में मैंने वीडियोस पोस्ट की थी जब बिटकॉइन में मैं नया नया आया था। बिटकॉइन $1,000 तक पहुंचा था और $1,000 तक पहुंचने के बाद $150 पे आ गया था। मतलब सारे पैसे बर्बाद हो गए थे, हर चीज़ बर्बाद हो गई थी। तो मुझे पता है बिटकॉइन ने बुरा टाइम देखा है। आप लोग अभी नए नए आए हो दिसंबर में या इससे पहले, तो इसलिए आपको लगता है कि यार ये तो बिटकॉइन नीचे आ गया। भाई बिटकॉइन हमेशा ऐसे गिरता रहा है। आप सोचो 2014 में मेरे पास 4-5 बिटकॉइन उस वक्त थे, $1,000 पे बिटकॉइन आया, मैंने कहा और ऊपर जाएगा, फिर एक दिन में गिर गया ये $150 पे आ गया था। मैं मतलब ख़राब हो गया था, लेकिन होल्डिंग पावर दिखाई। देखो भाई ये इन्वेस्टमेंट प्लान नहीं है, ये है सबर का गेम। अब थोड़े दिनों के बाद टेलीग्राम के लिए आप लोग VPN डाउनलोड कर लें। पाकिस्तान में टेलीग्राम ही लॉन्च हो रहा होगा जिसके थ्रू आप हमारी क्रिप्टो करेंसी की खरीद सकते हैं, मालूमात ले सकते हैं। पाकिस्तान और जितने लोग देख रहे हैं, सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी की कम्युनिटी मैं बना रहा हूँ। टेलीग्राम का वो ग्रुप ऐसा होगा जहाँ पर आपको ट्रेडिंग सिग्नल्स भी मिला करेंगे, जहाँ पर आप लोग और लोगों को कम्युनिटी में एक दूसरे को बाय सेलिंग भी वहीं से हुआ करेगी। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सबसे बड़ी कम्युनिटी बनने वाली है। आपको सिर्फ एक दिन वेट करना है, कल मैं अनाउंस करने वाला हूँ। आदिल कह रहे हैं आई एम नॉट ब्लेमिंग यू और एनीथिंग एंड स्टॉप जजिंग एनीवन विदाउट नॉलेज एनीथिंग अबाउट। अबे भाई जब तुझे जानता नहीं तो सही बात लिखा करना भाई, सही बात लिखो फिर, आधी बात नहीं लिखा करो। वलीद खान कह रहे हैं गुड जॉब, थैंक यू, बहुत खूब बंदर भाई। तो आज मेरे से सब वादा कर रहे हैं कि हम टेक्नोलॉजी पे काम करेंगे, धरनों में नहीं जाएंगे। ये धरनों में हमने नहीं जाना भाई, ये आपने बोलना है जरदारी साहब को कि जितने आपके लोग हैं वो आए, इमरान खान साहब अपने बड़े बड़े लोग लाए। ये गरीब आदमी को क्यों ख्वार कर रहे हो गर्मी में, इतनी गर्मी, लोड शेडिंग, कुछ खाने को नहीं। मजदूर आदमी जिसने $100-200 $100-200 कमाने हैं दिन के, उसको कमबख्त लगा देते हैं धरनों पे। आप बेवकूफ़ी बन जाते हैं भाई, बहुत हो गया नारेबाजी। अब हमने अपना फ्यूचर बनाना है ना, अगर आपने, अगर आप चाहते हैं आपको हक हलाल तरीके से पैसा मिले तो फिर करो। कौन सा ग्रुप है भाई टेलीग्राम का? एक दिन रुक जाओ, मैं अनाउंस करूंगा कल यहाँ। एनी VPN, कोई भी VPN भाई, आज मैं पहले से बता रहा हूँ, लास्ट टाइम मैंने अनाउंस किए थे पैकेजेस, सबने खरीद लिए, तो आधे लोगों ने बोला आपने अपने लोगों में बेच दिए, इसलिए मैं इतने अरसे से आपको बता रहा हूँ। मेरे भाई तैयार हो जाओ, जो टेक्नोलॉजी है वो प्रूफ ऑफ स्टेक मास्टर नोड बेस्ड। टेलीग्राम का नाम मैं कल बताऊँगा नवाब भाई, कल बताऊँगा। और आप लोग अगर मेरी क्रिप्टो करेंसी खरीदेंगे तो वो गेटवे है दुनिया की सारी क्रिप्टो करेंसी में। हमारी क्रिप्टो करेंसी लेने का मतलब ये है कि हमारा कॉल सेंटर है। कॉल सेंटर का मतलब ये है कि आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, आपने कॉल कर ली। अभी बिटकॉइन खरीदते हो उसका कोई ऑफिस है, कहीं फ़ोन कर सकते हो, अगर बिटकॉइन हैक हो जाएंगे पकड़ सकते हो किसी को। मेरी क्रिप्टो करेंसी का मतलब ये है कि वो लोग जिनका बिलीव नहीं होता क्रिप्टो करेंसी पे, जिनको ये यार कोई आदमी से बात होनी चाहिए, उसके लिए हम क्रिप्टो करेंसी अपनी लॉन्च कर रहे हैं। तो जितने लोग भी देख रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को अभी बता रहा हूँ, $500 का एक पैकेज लेने का मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ और सिर्फ मेरी क्रिप्टो करेंसी ले रहे हैं। दुनिया में आप कहीं भी रहते हैं, आप एक कम्युनिटी का हिस्सा बन रहे हैं। कम्युनिटी क्या करेगी, आपको कोई मसला आ रहा है आपने कॉल की, हमारा सपोर्ट सेंटर होगा। किसी भी क्रिप्टो करेंसी का सपोर्ट सेंटर नहीं है। ज्वाइन करने का तरीका ये है, कल इसी टाइम वेबसाइट लॉन्च करूंगा। वेबसाइट पे पहले 20,000 लोग जो रजिस्ट्रेशन करा लेंगे वो ही खरीद सकते हैं। कॉइन $500 का पैकेज है। कॉइन के अंदर जब इन्वेस्टमेंट करनी है आपने, जब आप समझते हैं कि आप होल्ड कर सकते हैं, $500 देकर आप एक कम्युनिटी का हिस्सा बन जाएंगे। लेकिन भाई वर्किंग आवर्स में हमारी सपोर्ट टीम मौजूद होगी। आप रिपल खरीदते हैं, रिपल के ऑफिस फ़ोन कर सकते हैं कि यार मेरे रिपल अभी सही नहीं चल रहा है, इसमें मसला आ रहा है, वॉलेट में मसला आ रहा है, नहीं कर सकते ना। हमें ये क्रेडिट जाता है कि हम लोग वाहिद हैं जो सबसे पहले क्रिप्टो कॉल सेंटर बनाएंगे। अब ये बातें सुन के कोई कॉपी कर ले तो अलग बात है, कॉपी करने में कोई मसला नहीं है। ओपरा में चलाओ टेलीग्राम पाकिस्तान में विदाउट VPN। सब लोग VPN के लिए तैयार हैं, VPN अपने पास इंस्टॉल कर लो आज, टेलीग्राम इंस्टॉल कर लो। टेलीग्राम एप्लीकेशन के ऊपर जो ग्रुप बनेगा वही ग्रुप हमारी क्रिप्टो करेंसी खरीदेगा, वही हर चीज़ कर रहा होगा। तो 20,000 से ज़्यादा हम यूज़र्स नहीं ले सकते भाई,
आपके पास आईडी कार्ड है या नहीं है, आप अमेरिका में रहते हैं, युगांडा में रहते हैं, आप क्रिप्टो करेंसी ले सकते हैं। $500 कोई इतना महंगा पैकेज नहीं है। जो भी $500 का पैकेज लेगा दिसंबर में अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह 45% आप इसको इंक्रीज कर लें, इतना होगा। मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आपको बहुत ज़्यादा कोई प्रॉफिट मिल जाएगा, भाई उतना दे सकते हैं जो आपको इसे मिलेगा। अब ये प्रॉफिट आएगा कैसे, क्या ये कोई पॉन्जी स्कीम है, मल्टी लेवल मार्केटिंग है? सर यू हैव एनी प्रोजेक्ट एक्सेप्ट पीएस मास्टर? बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, लेकिन बेटा पहले एक प्रोजेक्ट तो मोहम्मद भाई हम लॉन्च कर लें, एक कर लें, फिर उसके बाद स्टार्टअप्स हैं जिसमें हम काम कर रहे हैं बहुत सारे। ब्राउज़र के, अच्छा भाई ब्राउज़र किया हुआ है टेलीग्राम के, हाँ सही है, ब्राउज़र सही है, आप तैयार रहें बस, क्योंकि टेलीग्राम के ऊपर जो आप लोगों ने आना है तो इसके लिए सब लोग, आज मैं बता रहा हूँ कल मैं अनाउंस करूँगा, तो इसलिए अपने आप को तैयार कर लें। पहले टेलीग्राम पर जो 20,000 लोग आ गए उसके बाद हम बंद कर देंगे, हम 20,000 से ज़्यादा लोग अपनी इस पूरी कम्युनिटी में नहीं ले सकते, चाहे आप अमेरिका में रहते हैं चाहे कितने भी साल के हैं, आपको पहले हम ऐड करेंगे, रूल समझ लो। जैसे कल मैं अनाउंस करूँगा तो 20,000 लोग जो हैं वो टेलीग्राम में ऐड हो गए, हो गए। ऐड होने के बाद फेक आईडी जो बनाएगा वो तो ऑटोमेटिकली उसको परमानेंट ब्लॉक ही हो जाएगा वो भाई। अब जैसे ही 20,000 लोग ऐड हो गए, फिर हम 20,000 लोगों को कहेंगे अब आपने $500 इन्वेस्ट कर दें। $500 आप इन्वेस्ट करेंगे चाहे इथीरियम बिटकॉइन के थ्रू या कैश के थ्रू भी कर सकते हैं आप, और हमारे बंदे होंगे जो आपसे रिसीविंग करेंगे आपके प्रॉपर इन्फॉर्मेशन लेके। जब वो 20,000 पूरे हो जाएंगे तो उनको पैकेज मिलना शुरू होंगे। 5,000 के पैकेज के लिए पेमेंट में BTC, हाँ जी बिटकॉइन में भी एक्सेप्ट कर सकते हैं, इथीरियम में भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा कोशिश ये है कि कैश में जो भी देना चाहे वो दे सकता है, वेस्टर्न यूनियन के थ्रू दे सकते हैं, बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। क्योंकि हमारा मकसद, देखो दुनिया में 14,000 से ऊपर क्रिप्टो करेंसी है, हमारी क्रिप्टो करेंसी क्यों हम लॉन्च कर रहे हैं, इसलिए ताकि दुनिया भर में जितने लोग हैं जो कॉल करना चाहते हैं, ये क्रिप्टो कॉल सेंटर है और ये पाकिस्तानी आइडिया है, ये दुनिया में अमेरिकन्स ने किसी ने नहीं निकाला, पाकिस्तानी क्रिप्टो करेंसी का आइडिया है। हाँ सच, पेमेंट किस तरह करनी है $500 की, यार पहले टेलीग्राम ग्रुप बनेगा, मैं वेबसाइट कल अनाउंस करूँगा, आप वहाँ पर आराम से आएंगे, 20,000 लोग पहले जो रजिस्टर कर लें, एक घर से आप 4-5 लोग भी कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई फेक करेगा, कोई अगर ड्रामेबाजी कर रहा होगा तो उसकी ओरिजिनल आईडी भी हम हटा देंगे। मेरे भाई मैंने अपनी फर्स्ट क्लास के ट्रिप्स आज तक जितनी लगाई हैं, 2014 में ARY मैंने छोड़ दिया था, कैसे पैसे बने, क्रिप्टो करेंसी की वजह से बने ना। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि क्रिप्टो करेंसी ही वो चीज़ है जिससे ह्यूमन हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहे हैं। थोड़ा सा भी आप दिमाग लड़ाएंगे तो आप इसमें प्रॉफिट बना सकें, और मैं मदद करूँगा, लेकिन वो बंदा नहीं आएगा जो कह रहा है मैं अपना घर बार बेच के आ गया हूँ, वो बंदा नहीं आएगा जो कहेगा नहीं यार मैं तो अपना ये भी बेच के आ गया वो भी बेच के आ गया, ये गलत बात है, ये बिल्कुल गलत बात होगी अगर आपने इस तरह किया। $500 वो लगाने हैं जो फालतू पड़े, जो वैसे इधर उधर ज़ाया भी कर सकते हो। बट अबाउट, हाँ तो बिल अरसलान भाई जिनके पास ऑलरेडी, अच्छा हमने जनवरी में एक प्राइवेट सेल की थी स्नैपचैट पे, उन लोगों के पास कॉइन्स अभी नहीं मिले उनको, उन वो लोगों को, वो हमारे पास रजिस्टर्ड हैं सारे, जो वो जितने लोग रजिस्टर्ड हैं उनको कॉइन वैसे मिल जाएंगे, उनको दोबारा खरीदने की जरूरत नहीं है भाई। दूसरी चीज़ ये है कि हम लोग आई वॉन्ट स्पेंड टू मच इफ़ देयर एनी बेनिफिट, सो टेल मी प्लीज़ शेयर ऑल डिटेल्स। आप डिटेल्स पूछते जाए, मैं बताता जा रहा हूँ, आप डिटेल पूछें। प्रूफ ऑफ स्टेक मास्टर नोट बेस्ड टेलीग्राम ग्रुप कैसे शो होगा? मैं यहाँ अनाउंस करूँगा साइमा शहजाद, मैं यहाँ अनाउंस करूँगा, लेकिन $500 तैयार रखने हैं आपने फ़ौरन, 50,000 रुपये जो भी बनते हैं, जो भी आपके मुल्क में रेट है इसका। मारिया, मारिया इन द हाउस, व्हाट्स अप, हाउ इज इट गोइंग? ओह माय गॉड, डू यू लाइक इट? या आई लव्ड इट। सो मारिया, सो टू हॉट हियर, या टू मेनी पीपल आर वाचिंग यू फ्रॉम दुबई इन पाकिस्तान। आई एम हॉट हियर, इज एवरीथिंग सो हॉट। वेयर इज योर हस्बैंड? यू आर सो हॉट, माय हस्बैंड इज सो हॉट। सो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस? ओह, आई थिंक इट्स द बेस्ट इवेंट. No, I was at Consensus 2018 and I feel this is a much better event than Consensus because in terms of content, really? Yes, in terms of content. I have to record this. I did this and I said that this is the best conference of this year because of the fact that Consensus were too crowded. They mismanaged it and it was a waste of time to go there. But you did an amazing job. Nice, nice. You did a haircut? No, I am traveling from New York and had a very bad experience of business class in American Airlines, very bad. Never travel in American Airlines. All right. I fly Lufthansa. Okay, have fun, Maria. Okay, see you later. Okay. Maria Jones जो है ये Coin Telegraph की VP है. तो देखें ये जो इज्जत मिल रही है इस वक्त, ये इसलिए नहीं मिल रही कि वकार जका लिविंग ऑन दियज करता है, इसलिए मिल रही है कि जब हम ये बताते हैं कि हमारा प्रोजेक्ट क्या है, आपको बताने से पहले हमने गोरों को बताया अपना प्रोजेक्ट कि हमारा प्रोजेक्ट क्या है, तो ये खुश हुए हैं, इसलिए ये इज्जत जो मिल रही है वो इसलिए मिल रही है कि एक पाकिस्तानी बंदे ने इनको ऐसी क्रिप्टो करेंसी, आप ज़रा इसका नाम सर्च करें जो अभी ये खातून आई थी, मारिया जोन नाम है, कॉइन टेलीग्राफ, बहुत बड़ा एक कॉइन डेस्क की तरह यहाँ पर मैगजीन है, कॉइन टेलीग्राफ में जो है बहुत अमेजिंग लोग होते हैं,
और बहुत सारे लोग होते हैं. मैं आपको एक और बंदे से मिलाता हूँ फौरन से पहले. And we have none other than Ivan. We're back. Lots of people are watching you right now. Awesome. He's my teacher. Amazing to see you all, guys. Amazing to see you all. And he is like the most amazing teacher I ever. So whatever I learned it because of him. So my point is that we were just discussing that soon we will be launching a cryptocurrency from Pakistan, engineers. And Ivan said that he will go through the project if it is good enough. Absolutely. And you will help Pakistani engineers. We'll take a look, absolutely. So it's an exciting project, and I like what you're doing with helping the people in need, because that is something to realize, that cryptocurrencies are benefiting, designed to benefit people in need in other parts of the world, not in Western Europe, not in the US. It's all about the rest of the world. Really. Where the people are really don't have access to bank. Yeah, exactly. What are your plans for after party? After party, we have the dinner, then I have a lot of work to do actually. So unfortunately, I need to be hustling. What's the zodiac? Are you Cancer, Leo? I'm Leo. Leo, very exactly. Bossy. Are you married? I'm not. Single. You're a cute guy. Everyone from Dubai and Pakistan will be asking you out for sure. So my point is, are you a fun-loving guy in... Hey, I see someone rising Swedish. Do your best, Adele. Thanks so much. Yeah, so lots of people from Pakistan and Dubai will be adding you now. Awesome. So again, about your academy, how people can get into that? You can go to academy.ivanontech.com or coding.ivanontech.com. They are two different courses. If you want to learn programming, go to coding.ivanontech.com. And academy.ivanontech.com is just fundamentals. Fundamental knowledge about Bitcoin, Ethereum, all of that. So, I mean, we're really pushing the boundaries when it comes to teaching people online, having thousands of students. And, I mean, that is what we're passionate about. Work 24/7 with blockchain, with cryptocurrencies, and educate. Amazing. I'll see you around. Thank you so much for your time. So, you see, yahan par jitne bhi log hain, वो सपोर्ट जो कर रहे हैं. अब जैसे ये जो बंदा है, इसको क्रिप्टो करेंसी का प्रोजेक्ट अभी हमने दिखाया है, ये सोचेगा अगर ये एडवाइज़र आ गया तो बहुत अच्छी बात है. लेकिन हमने कोशिश की है कि ज़्यादातर पाकिस्तानी इंजीनियर्स रखें. मैं अपनी पूरी टीम से आपको मिल पाऊँगा, पूरी टीम से आपको दिखाऊँगा. पूरी टीम जो है हमारी बात करी होगी इसके ऊपर थोड़े दिन में. तो मेरी कोशिश ये है कि यार 20,000 से ज़्यादा यूज़र मैं नहीं ले सकता. मैं एक महीने से प्रमोशन कर रहा हूँ कि भाई मैं अपनी वेबसाइट लॉन्च करूँगा. अब होता क्या है, मैं पैसे लेने हो तो मैं 1,00,000 लोगों से ले लूँ. समझ रहे हैं मेरी बात? 1,00,000 लोगों से पैसे ले लूँ मैं, समझ रहे हैं? लेकिन नहीं ले सकते, क्योंकि जो सिस्टम है उस पर 20,000 लोगों को ही हम बेचेंगे. फिर उनके पास कॉइन होंगे, वो आगे महंगा या सस्ता करके बेच सकते हैं, उनकी मर्जी है. नहीं फरत, मैं मैरिड नहीं हूँ. आई एम नॉट मैरिड एट ऑल. मैं सिंगल, 100% सिंगल. मैंने भी क्रिप्टो करेंसी मैक्सिमम कितने ले सकते हैं, $500 तुम लोग इन्वेस्ट करोगे, उसके बाद हम आपको गाइड करेंगे अब जी इसके बारे में कि किस तरीके से आप इसमें आ सकते हैं, किस तरीके से आपको आना चाहिए. आई होप ये बहुत ज़बरदस्त सीन अभी होगा यहाँ पर. तो आई होप आप लोग तैयार होंगे, VPN डाउनलोड कर लें, हर चीज़ अपने पास डाउनलोड करके रख लें. पॉइंट ये है कि आप जितने भी लोग देख रहे हैं मुझे, जब हम अपना क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करेंगे तो बहुत सारे लोग जो हैं वो इसकी तरफ आ रहे होंगे. तो कल पेमेंट कैसे करनी है, कल नहीं करनी, सुनो मेरे भाई, कल वेबसाइट लॉन्च होगी, ठीक है, अफ्तार के बाद करूँगा, ठीक है, अफ्तार के बाद, पाकिस्तान टाइम के मुताबिक अफ्तार के बाद. उसके बाद वहाँ टेलीग्राम का ग्रुप होगा. आज आप लोग VPN डाउनलोड कर लो, ठीक है, टेलीग्राम चलाना सीख लो जिसको नहीं आता. दुनिया में कहीं भी रहते हो, जैसे ही आप के ऊपर ग्रुप पे क्लिक करोगे, वहाँ पर देखो गोरे भी होंगे. बदतमीजी मत करना, गाली मत देना और बातें मत करना. सारे गोरे इज्जत है ना भी, इससे आप मुझे गाली दोगे ना तो ये इनको लगेगा कि यार इसका नेशन ही सही नहीं है, जो अपने लोगों को समझती नहीं है. आप लोग अंदाज़ा है कि क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर होने की वजह से किसी को पाकिस्तान से कभी नहीं बुलाया गया है, नहीं पाकिस्तान में क्रिप्टो इन्फ्लुएंस करने वाला कोई. तो अगर मुझे बुला तो आपकी मुझे समझ जाइए कि यार तमीज़ से बात करना, अच्छी बात करना. वकार, $250 का पैकेज नहीं लिया, नहीं, $250 के पैकेज खत्म हो गए भाई. हमने जनवरी में निकाले थे, जनवरी में उन्होंने ले लिए हैं, जनवरी में लिए हैं, उनको दिसंबर से पहले पहले मिल जाएंगे. जो अभी लेंगे वो कम्युनिटी का हिस्सा, जो ऑलरेडी हैं वो कम्युनिटी का हिस्सा बन जाएंगे. मेरा पॉइंट ये है कि जितने लोग भी दिख रहे हैं, आपको जो है तैयार रहना है, कल जब अनाउंस करें. थैंक यू सो मच. अफ्तार का टाइम यहाँ हो जाएगा 2 घंटे बाद, तो इंशाल्लाह आप सबको भी अफ्तारी मुबारक.